थोड़ा दोस्त अनीस तो साढ़े पे मेरा यूट्यूब चैनल अनीस बलोच। तो सब तो पहले तो इस चैनल को सब्सक्राइब करे सो नाल बेल आइकन प्रेस करो ताकि हर नई आने वीडियो का नोटिफिकेशन थोड़ा मिलता रहे। तो हुण असां रहंदे पे अपने बाग च अपने सफेदे लाए हुए हैं वो चेक करन कि वो किवें खड़े हैं कोई वधे या नहीं वहने हैं वो असां भी दे दें नाल थोको भी दिखाने हैं। देख सकते हो कि अस अज बाग वहदे पे सामने ट्रैक्टर खड़े हैं ट्रैक्टर फसे खड़े सारे टप्पण का राह भी कानी। तो चलो ट्रैक्टर की वीडियो पहले तो दिखाने तो बात इंशाल्लाह आगा। ये सामने देखो ट्रैक्टर वाले होर भी बैठे नहीं आ रहे कि कल दे अस बैठे हैं हाले तक ट्राली नहीं निकली। हूँ असा इस चाहते कि सारा मोटरसाइकिल किवें टपसी। के भाई मार सारे हां ले सफार दिया ओए अच्छा ओए ट्रेल आ घाट भाई काफ़ी ज़्यादा जोर लाई खड़ा कढ़ना दे देना के थींदे और दे लाई कि तुसा देख सकते हैं साढ़े नाल समी भी है तो हुण असां बाग पहुँच गए हैं तो थोक अपने सफेदे भी दिखाने हैं। सामने एक जम्मू का दरख्त भी लाया है पता नहीं वो किवें कट गई है। सामने सारे सफेदे लगे खड़े इन्होंने कुछ थे तो कुछ नहीं थे वो भी थोक दिखाने हैं। को अस अपने सफेदे भी दिखाए तो हूँ अस वहने पे घर देर तो उस अलावा एक बई भी बड़ी इंटरेस्टिंग जहा ही है शह भी है वो भी थोक बहुत जल्द दिखाने हैं। हूँ तो पहुँचते हैं तो वह वीडियो थोक दिखा सो ये जो नाल एक टरबैन नाली नली लगी पई है बगैर खूद है वो थोक दिखा सो थल के उत्ते पहली दफ़ा ये जी नली लगी है जी थोक दिखाने पे बगैर खूद है। जी तो नली देसा गल आते प्या से हूँ अस उत पहुँच गए हैं वो नली तो दिखाने हैं देख सो सामने लगी पई है। तो इदा ना कोई खूह है ना कुछ है को टरबैन वाली नली आते हैं तो पानी दूजे नलियों की निस्बत भी ज़्यादा देंदी है। तो ये सामने जेडे को अस खड्डा आते हैं जिन्हें बिच धांधे भी हैं जिस टाइम पानी आता पियोंदा है। तो उस तो अलावा जेडे नली चलती खड़ी हो सी तो थोक चलती थी वीडियो दिखा सूँ इंशाल्लाह। तो इदा खर्चा भी घट है सिर्फ ट्रैक्टर के उत्ते चलती है उस तो अलावा कोई इतना ज़्यादा खास खर्चा कानी। तो हुण अस वैसों अपने घर देर ते अज दा व्लॉग करे सो इत्थे एंड अल्लाह हाफिज़।